So hello guys, welcome back to my channel and let's talk about what gonna be happen in Doctor's Mind BL series episode five. तो जैसे कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि नाइट ने माइल को कहा था कि वो सच में ही माइल को पसंद करता है और वो चाहता है कि अब से माइल सच में ही नाइट के साथ रहे अब नाइट की ये बात सुनकर माइल बहुत ही ज्यादा हैप्पी होता है इसीलिए जब नाइट माइल के आंखों में देखते हुए उसके करीब आता है और माइल को किस करता है तभी माइल भी नाइट को कस के होल्ड कर लेता है और उसे किस करता है अब माइल का रिस्पॉन्स पाकर नाइट भी बहुत ही ज्यादा हैप्पी होता है और वो माइल को और ज्यादा पैशनेटली किस करता है जिसके बाद शायद उस रात नाइट माइल के साथ इंटीमेट होना चाहता था और वो इस बारे में माइल से पूछता है जैसे कि माइल ने नाइट को पहले ही कहा था कि अगर नाइट को के साथ कुछ करना है तो उसे पहले से इसके लिए पूछना पड़ेगा। तो नाइट का वाला कर, को बहुत और वो भी नाइट को अपने बहुत ही ज्यादा करीब फील करना चाहता था इसीलिए माइल शायली स्माइल करते हुए नाइट को ये सब करने के लिए हा कर देता है जिससे नाइट इतना ज्यादा हैप्पी होता है जितना वो अब तक अपनी पूरी जिंदगी में नहीं हुआ था और वो माइल के फॉरड पर एक प्यारा सा किस करता है जिससे माइल और भी ज़्यादा शाही फील करने लगता है जिसके बाद फाइनली नाइट माइल के साथ रोमांटिकली इंटीमेट होता है और दोनों एक दूसरे के साथ एक पैशनेट नाइट स्पेंड करते हैं और दोनों इससे बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थे इसीलिए हमें यहाँ पर ट्रेलर में नाइट और माइल का एक नाइट सीन दिखाया जाता है जहाँ पर माइल पेट पर सोया हुआ था और नाइट उसको क्रॉस करके उसके बाजू में सो जाता है और शायद वो उसके चिक्स पर किस भी करता है पर प्रॉब्लम तो तब होता है जब अगले दिन नाइट और माइल कॉलेज जाते हैं क्योंकि जब माइल के भाई मठ को ये पता चलता है कि पिछली रात को माइल नाइट के साथ था तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि वो किसी भी हालत में माइल को नाइट के साथ एक्सेप्ट नहीं कर सकता था इसलिए वो नाइट के पास जाता है इस बारे में पूछने के लिए तो नाइट ये एक्सेप्ट कर लेता है कि पिछली रात को वो और माइल एक साथ थे क्योंकि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं अब ये बात सुनकर मट को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो नाइट को धक्का मारकर उसको गुस्से से कहता है तुम इसे कैसे बोल सकते हो इसका मतलब पिछली रात को तुमने माइट के साथ जबरदस्ती रोमांस किया है अब मट की ये बात सुनकर नाइट के साथ-साथ माइल को भी बुरा फील होता है क्योंकि वो तो एक दूसरे से सच में ही प्यार करते हैं इसमें फोर्स वाली तो कोई बात है ही नहीं तो वो भी मट को समझाने की कोशिश करता है पर मट किसी की भी बात नहीं सुनता और वो नाइट को मारने जाता है तो नाइट उसको रोककर कहता है तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मैं माइल को पसंद करता हूं मठ को यह बात कभी पसंद आई ही नहीं कि नाइट माइल्ड को पसंद करता है इसीलिए वो नाइट को एक पंच करता है और उससे कहता है तुम्हारा कोई हक नहीं है कि तुम मेरे भाई के बारे में ऐसा कुछ बोलो बदतमीज अब यहाँ पर फिर से मड और नाइट के बीच में फाइट हो जाता है क्योंकि ऑब्वियसली मठ नहीं स्टार्ट करा था तो सभी मिलकर फिर से इस फाइट को रोकते हैं और माइल्ड नाइट को लेकर वहां से चला जाता है क्योंकि उसको चोट लगा था और ऊपर से माइल्ड मार्ट पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा भी भी था पर पर इन सब प्रॉब्लम के बीच में भी पर और कान का लव स्टोरी अब कुछ अच्छा चल रहा है यहाँ पर हम उन्हें एक दूसरे के साथ हैप्पीली बाहर घूमते हुए और शॉपिंग करते हुए देखते हैं और वो दोनों एक दूसरे के साथ को वहाँ पर बहुत ही ज्यादा इंजॉय भी करते हैं इसके बाद जब कान पर के साथ उसके घर पे जाता है तो पर कण से पूछता है तुम्हारे लिए मैं क्या हूँ ब्रदर ए फ्रेंड ए एफ बॉय फ्रेंड और ए वन नाइट स्टैंड? आप पड़ का ये क्वेश्चन सुनकर कान उसकी तरफ मुड़कर बैठ जाता है और अपने एक हाथ पड़ के सर के पीछे रख कर उसे थोड़ा सा अपने करीब खींच कर कहता है मुझे अभी तो इस बारे में पता नहीं है हाँ पर जब भी मुझे इसका एहसास हो जाएगा मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा क्या तब तक के लिए तुम वेट कर सकते हो तो कान की ये बात सुनकर पर पर इसके लिए एग्री हो जाता है और वो दोनों फिर से यहाँ पर एक दूसरे को किस करते हैं अब तम और क्ला के बीच में भी अभी सिचुएशन कुछ ठीक है क्योंकि क्ला तम को बहुत दिनों से पसंद करता है अब ये तम ही है जिसके बिहेवियर के चलते क्ला उसे कुछ बोल नहीं पाता इसीलिए जब भी से प्यार से बात करता है और उसके क्लोज होने की कोशिश करता है तो क्लॉर्क बहुत ही ज्यादा शायद फील करता है और उसे खुद से दूर पुश करने की बहुत ही ज्यादा कोशिश भी करता है जैसा कि वो कभी भी कर नहीं पाता क्योंकि तम उसे कभी अकेला छोड़ता ही नहीं सो देखते हैं मैंने जैसा बताया है वैसा होता है या नहीं ओके तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलता है अगले वीडियो में किसी स्टोरी के साथ तब तक के लिए बाय दोस्तों